दुल्हन के कदमों के साथ किस तरह से नवी बीनणी लाजा मरती होड़े होड़े हल है। ये घुंघरू की आवाज धीरे धीरे जब शर्माती हुई चलती है, ये उधर ऑर्गन से या साउंड से नहीं आ रही है, इधर कंठ से आ रही है आपके आशीर्वाद से। और अब ये दुल्हन मतलब बीनड़ी आप रे गांव आ जावे, गांव री बेटी गांव रे पनघट माथे पानी भरण खातर जावे, रख माता माथे बेवड़ो कुदकड़ा मारती हले तो पगारा पासे कहीं पासे। दूर जाती हुई दुल्हन पणिहारी दूर जा रही है। वो दूर चली गई। ये पणिहारी के पांव की पाजेब की आवाज है घुंघरू। हालांकि हमारे पनिया जी सेफट तो म्यूजिक के साथ घुंघरू बजाते हैं। बच्चों को घुंघरू मिल जाए तो किस तरह से खेलते हैं, पांव में बच्चों के घुंघरू बंधे हुए, छोटे घुंघरू, बड़े घुंघरू कैसे, ढेर सारे घुंघरू, घुंघरू कैसे भी करते हैं। एक दिन बिक जाएंगे माटी के मोल और जग में रह जाएंगे प्यारे तेरे बोल। इसको राजस्थानी में कहेंगे कि हिवड़े रे टाकड़े माते शब्द शब्द ने तोल, डोडो डोडो मती बोल रहे हकरो हकरो बोल। अपनी राजस्थानी है, कहीं आनंद है। राजस्थानी भाषा ने मान्यता मिलियार बाद में सगड़ा जितना भी साइन बोर्ड है बेबी चेंज हो जावेला, अपने लिखेड़ो मिले कि सावधानी हटी दुर्घटना घटी, बटे राजस्थानी में मारवाड़ी में लिखेड़ो मिलेला के चेता चूकिया न हाट का टूटिया। गुजरात जावा पाया, साउथ में जावा तो बटा की लैंग्वेज है, रीजनल लैंग्वेज है, क्षेत्रीय भाषा है। अब हमारे राजस्थान को जब मान्यता मिल जाएगी, राजस्थानी भाषा को जब मान्यता मिल जाएगी तो सब जगह लेखा मिलेगा तो बड़ा आनंद आएगा। उसमें भी आनंद आएगा कि आगे खाडो है, फसीड़ो गाडो है, हड़क टुटोड़ी है, काम हरू है, पाकते वो निकल दे उसा तो बड़ा आनंद आएगा। एक बार हमारे नागौर जिला जो कि RJ21 का एक अलग ही आनंद है। यहाँ की गाड़ी जब ऊंधी पड़ जावनी तो ही लारे लिखेड़ो रहे कि देख मेरे ठाठ, वो अपनो ठाठ है। और ड्राइवर बाहर निकलने बीड़ी पीतो फोन लगावे मालिक ने कैसा गाड़ी ऊंधी पड़ गई था, हंसतो हंसतो अलग कहवे कि लागी कोनी, यानी हाथ टूट गया, एक कान टूट गई, बाकी सब ठीक है, देख मेरे ठाठ। ये RJ21 है, नागौर जिले का एक अलग अंदाज है। तो एक बार नागौर जिले के लिए जोरदार तालियां बजाएं। और इसी के साथ हम आपको कारगिल के युद्ध में ले चलेंगे, लेकिन एक भजन के बाद में।